पुराने ज़माने की अलार्म घड़ी सर, अभी तो अपने को मोबाइल जगा देता है, मोबाइल में सभी चीज़ें आ गई है। तो आप देखेंगे पुराने ज़माने में किस तरह से अलार्म बजती थी और कितनी सुंदर बनाई गई है सर क्लॉक। और बच्चों का जो आजकल अपन देखते हैं मिकी माउस वगैरह, बच्चों के रूम की क्लॉक है सर। ये देखेंगे आप, ये जोकर बना हुआ है। इसको एक बार अपन ऑपरेट करके देखते हैं थोड़ा सा किस तरह से होगी सर। ये भी हाँ सर, देखेंगे ये सर अलार्म बज रही है, आप देखेंगे, जिसमें अपन ने पूरी चाबी नहीं भरी है और ये मैंने चाबी भर दी तो ये किस तरह से क्लॉक चलती है अपन देखेंगे। देखिए सर, जोकर का